नमस्कार, एक बार फिर से हाजिर हैं 54.5 की साउंड टेस्ट वीडियो सबसे पहले लेकर। जैसे कि हमने 54.5 और 5310 की रिव्यू वीडियो सबसे पहले आपको दिखाने का काम किया, ठीक उसी प्रकार आज इसकी साउंड वीडियो सबसे पहले हम आपके लिए लेकर आए हैं। CRDI ट्रैक्टर है तो साउंड में काफ़ी डिफरेंस होगा, और मेरा जो एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करूँ तो बता दूँ कि इसका साउंड पहले के और जो ट्रैक्टर हैं उनसे काफ़ी कम है। तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। अंत में मैं आज आपको इस ट्रैक्टर का प्राइस भी बताऊंगा और इसका साउंड भी अच्छी तरह से आपको मैं चेक करवाऊंगा। तो आप वीडियो के साथ बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको हमारी ये साउंड टेस्ट वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। और इस ट्रैक्टर में इसको बंद करने के लिए कोई चोक नहीं है, ये स्विच से ही बंद होगा। और अब मैं इसका प्राइस आपको बता दूं, इसका प्राइस जो है हरियाणा में आपको ये 13-13.5 लाख के आसपास मिलेगा। हो सकता है 14 लाख में भी मिले, क्योंकि नेक्स्ट ईयर ट्रैक्टर आने हैं तो हो सकता है प्राइस इसके बढ़ जाएं। और पंजाब का इसका जो प्राइस है वो 12.5 से लेकर 13 लाख के आसपास आपको ये मिलेगा। कोई फाइनल प्राइस नहीं है, जो सुनने में आया है, क्योंकि कई लोगों ने ये ट्रैक्टर ख़रीदा है तो उनसे जो भी इन्फॉर्मेशन मिली है वो मैंने आपको बताने का प्रयास किया है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करेंगे, क्योंकि जॉन डीयर से संबंधित सभी वीडियो सबसे पहले लेके आने का हमारा प्रयास रहता है। और इस बार हम हमारे प्रयास में कामयाब भी हुए हैं, क्योंकि CRDI 54.5 और 5310 की वीडियो सबसे पहले हमने आपको दिखाने का प्रयास किया है। तो दोस्तों, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।